हेलो। एनपी एकेडमी और नाटा सर के लिए कुछ भी बोलना हमारे लिए एक सौभाग्य है, या कहिए हमारी तरफ से एक छोटी सी गुरु दक्षिणा है। पर अभिषेक, क्या ये सूरज को दिया दिखाने के बराबर नहीं होगा? बिल्कुल सही कहा तुमने ऋचा। जब भी नाटा सर के बारे में या एकेडमी की बात सोचता हूँ तो पुराने 25 साल याद आ जाते हैं कि कितना बढ़िया सर की टीम और सर ने गाइडेंस और मोटिवेट किया, जिससे आज हम प्राउडली हमारे आगे सीए प्रीफिक्स लगाते हैं। I will add one more thing. Sir and his team is aging like fine wine. With every passing year, Sir is adding more feathers to his cap by giving us exemplary CA passouts and rankers. बिल्कुल सही। ऋचा देखो ना, आप अपने जितने आर्टिकल्स हैं पिछले 20 साल से अपन प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो जो आर्टिकल्स है सब यहीं तो पढ़ते हैं और सब दे आर डूइंग वेरी गुड। सो थैंक्स टू नाटा सर एंड टीम। I would also like to add one more thing on a lighter note कि सर सिर्फ सीए नहीं बनाते, सर जोड़ियां भी बनाते हैं। याद है हम दोनों कैसे मिले थे यहाँ पर? बिल्कुल थैंक यू सही। नाटा सर। थैंक यू सर। थैंक थैंक्स अ यू लॉट। एनपी एकेडमी।